एक्चुअली आज घर से जल्दी निकलना था और कुछ काम था, इसलिए थोड़ा लेट हो गया। तो जो बेसिकली आज का जो वीडियो है वो एक्चुअली हम जा रहे हैं अपोलो की टायर शोरूम में। वहाँ पे मेरा बाइक का रियर एंड फ्रंट का टायर एक्सचेंज कराना होगा, तो इसलिए हम जा रहे हैं। अभी तो जो फ़िलहाल एक टायर है मेरे साथ, जो मैंने ऑनलाइन से ख़रीदा था, जो बाइक का रियर वाला टायर है। अभी तो साथ में बस एक ही टायर है जो बाइक का रियर का टायर है, और पर लेकिन फ़ोन का जो टायर है वो भी चेंज करना होगा। अभी शोरूम जाके देखते हैं कि वहाँ पर फ्रंट का टायर मिलता है कि नहीं। तो तब तक के लिए आप वीडियो को पूरा तक देखना, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम तो यहाँ पर पहुँच गए हैं, पर अभी हमने बात किया तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि यहाँ का मैकेनिक अभी नहीं है, तो बाइक का टायर चेंज नहीं हो सकता। ले लिया है मेरे भैया ने। तो देखते हैं, थोड़ी दूर में एक शोरूम है, वहाँ पर अभी सोच रहा हूँ एक बार कॉल करके पूछ लूँ। अगर वहाँ पर हो जाएगा तो फिर वहाँ चले जाएंगे। वो लगभग यहाँ से 23 किलोमीटर दूर है, तो देखते हैं शायद कम बन जाए। तो अभी निकलते हैं, और अभी हमें सिंगूर पे है। वो लगभग सिंगूर से थोड़ा सा दूर ही है, पर रोड अच्छा है। देखते हैं कितने टाइम में पहुंच पाते हैं।
ये देखो गाइस, ना है इंडिकेटर ना कुछ, बस ऐसे ही घूम गया बस। पता नहीं यार कहाँ से इसको इन लोगों को ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाता है। तो लगभग हम आ गए हैं शोरूम में। কটা গো দাদা? একটা একটা। আচ্ছা এবার অ্যাপেলটা দেখাবে। অ্যাপেলও ওদিকে যাও, ওদিকে যাও, মাঝে রেখে দিচ্ছি। ওই সাইডে এটা অ্যাপেলের এটা দেখো, ওইটা অনেক বেশি ভালো। এইটার সামনে একটা, এইটা কি এই কোম্পানির? তোর এমআরপি লাগেনি তো? পেছনে ছিল ওটা, অ্যাপেলের পেছনে, এটা অ্যাপেলের সামনে। এমআরপির সামনেটা ওই সামনে আছে। এমআরপির পেছনটা কত? এটা আলফা কত পড়ে এটা অ্যাপেলের? আচ্ছা ওটা পুরো দেখে নিস কত, এই ডব্লুটাকে দেখে নেয় কত ছিল ডব্লুটা, ঠিক আছে? দেখেছিস 8,400 7,000 টাকা মতো অ্যাপেলটা, ঠিক আছে? একজনের আছে কেটিএম বলে ইউটিউবে জানি, ইউটিউব চ্যানেল হবে হবে খুব তাড়াতাড়ি হবে। আসলে এই গোপো 9টা মিডিয়া মোড চাই, মিডিয়া মোডটা অর্ডার দিই যখন ইন্টেলি। হ্যাঁ জেল কি আপনারা লাগান? জেল দিতে হবে না, জেল দিতে ক্যাচ করবে ছাড়বে। নাইট্রোজেন করে দেবো না? নাইট্রোজেন করতে হবে না, আমাদের ওখানে তারকেশ্বরে পাওয়া যায় না নাইট্রোজেন। হ্যাঁ ওর ভ্যাকসিন দিতে হবে ওকে। হ্যাঁ ওখানগুলো ভ্যাকসিন দিতে হবে। 32 থাকবে, 32।
तो काम हो चुका है, टायर चेंज हो चुका है, सामने का भी और पीछे का भी। तो अभी देखते हैं कैसा रिस्पॉन्स मिलता है। तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ओके, तब तक के लिए जब भी आप राइड करें हेलमेट ज़रूर पहनना, और एक लिमिट पे बाइक राइड करना, सेफ रहना और मास्क ज़रूर पहनना। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।